नमस्ते आपका स्नेहा रंगोली एंड रेसिपी चैनल में स्वागत है आज हम दो तरीके से पकौड़ी बनाने जा रहे हैं एक पत्ता गोभी की एक आलू की जो हम पकौड़ी बनाने जा रहे हैं वो खस्ता और कुरकुरी भी बनते हैं और खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं आप उसको नाश्ते के साथ या चाय के साथ खा सकते हो जो अपनी पकौड़ी है वो झटपट तैयार हो जाती है और कम तो मसाले में हम बनाएंगे तो चलिए चालू करते हैं अपने दो तरीके की पकौड़ी रेसिपी तो पहले हम आलू को कद्दूकस कर लेंगे तो उसके लिए मैंने आलू का छिलका निकाल कर पानी में रख दिया है इसको अलग रख देंगे और इसको हम कद्दूकस करेंगे ऐसे पकड़ना है ऐसे नहीं पकड़ना है इधर से ये देखिए आप ऐसे पकड़ेंगे तो छोटे छोटे निकलेंगे तो ऐसे पकड़ना है देखिए नहीं देखिए कितने बड़े बड़े अच्छे से निकल गए हैं ये देखिए ये देखिए हमने आलू को कद्दूकस कर लिया है इसमें जो स्टार्च रहता है वो निकलने के लिए होना इसीलिए हम इसको दो तीन पानी से अच्छे से बात करेंगे ये देखिए कितने भी सफ़ेद सफ़ेद हो गए हैं देखिए मैंने इसको तीन पानी से धोया है और इसको भी हम थोड़ा सा हाथ से ऐसे और से पानी निकाल देंगे हम से छन्नी में ऐसे डाल देंगे थोड़ा सा सूखने के लिए जो एक्स्ट्रा पानी है और निकाल देंगे पहले आलू का ये और इसको थोड़ा सा ऐसे फैला देंगे आप कपड़े के ऊपर भी इसको सुखा सकते हो थोड़ा सा पाँच दस मिनट इसको सुखा लीजिए ये देखिए और इसको भी हम अलग रखेंगे और अपनी जो गोभी है, पत्ता गोभी है अपनी उसको हम पहले काट लेंगे इसको थोड़ा अलग रख दीजिए अभी तो हमने हम पत्ता गोभी ली है इसको हम आधे से काटेंगे आधे का इस्तेमाल करेंगे आधा रख देंगे ऐसे बड़े से एन एन स्लाइस में इसको काटना है इसावर देखो तो देखिए ऐसे ये देखिए हमने ऐसे बड़े स्लाइस में इसको काट लिया है ये वाला जो हिस्सा है इसको हम नहीं काटेंगे ये देखिए थोड़ा सा मैंने रख दिया है इसको हम पहले धोएंगे मैंने इसमें पानी डाला है धोने के लिए और इसको भी हम एक छन्नी में निकाल देंगे इसका भी पानी निकाल देंगे अच्छे से ये देखिए हमने एक छन्नी में निकाल लिया है अभी हम पकौड़ी में डालने के लिए मसाला तैयार करेंगे तो इसको थोड़ा अलग रख के देंगे मिक्सी जार लिया है मैंने मिक्सी जार में हम लहसुन डालेंगे पाँच छिया और हरी मिर्च डाल देंगे और थोड़ा सा हम इसमें जीरा डालेंगे और इसको हम अभी मिक्सी जार में निकाल देंगे बारीक करेंगे मिक्सी जार में इसको अभी अभी हम आलू की पकौड़ी पहले बनाएंगे तो उसका सारण तैयार करेंगे हम तो जो हमने आलू छन्नी में रखे थे कद्दूकस किए हुए वो इसमें डाल देंगे बर्तन में अच्छे से खिले खिले भी हो गए हैं देखिए अभी इसमें हम ब्लैक पेपर पाउडर डालेंगे आधा चम्मच थोड़ी सी हल्दी डालेंगे ज़्यादा नहीं डालेंगे थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे थोड़ी सी अजवाइन डालेंगे आधा चम्मच और जो पिसा हुआ था मिर्ची का मसाला वो इसमें डाल देंगे तीन चम्मच मैंने मसाला डाला है और इसमें अभी हम बेसन डालेंगे ये देखिए मैंने थोड़ा सा बचा कर रखा है दो चम्मच के बराबर ज्यादा इसमें मैंने नहीं डाला है बेसन और इसमें अभी हम कॉर्नफ्लावर डालेंगे खस्ता और कुरकुर बनाने के लिए तीन चम्मच मैंने इसमें कॉर्नफ्लावर डाला है इसको हाथ से अभी हम मिक्स करेंगे तो इसको हम पानी नहीं डालेंगे ऐसे ही हम इसको मिक्स करेंगे मैंने इसमें नमक नहीं डाला है मैं बाद में नमक डालूंगी नहीं तो वो पानी छोड़ देगा तुरंत बहुत ही बढ़िया और झटपट तैयार होने वाली रेसिपी है नाश्ते के लिए बहुत बढ़िया है रेसिपी और सभी को पसंद आने वाली रेसिपी है ये देखिए अभी इसमें हम नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार और एक बार और से मिक्स कर लेंगे अच्छे से और अभी इसकी हम पकौड़ी तैयार करेंगे पकौड़ी बनाने के लिए मैंने तेल गरम करने के लिए रखा है ज्यादा गरम नहीं करेंगे तेल थोड़ा सा डालकर देखेंगे ये देखिए। अभी हम डालेंगे अपने पकौड़िया बनाने के लिए आलू का सारा। और अभी हम देखिए ऐसे हमने लिए है छोटा सा गोला और ऐसे हमने बनाए अपनी पकौड़ी तो इसमें डालेंगे अभी और कम गैस पर इसको तलना है अंदर से अच्छे से तलेंगे तभी खस्ता और कुरपुर बनेंगे थोड़ा अभी हम ऐसे पलटा देंगे निकाल के देखिए, अभी अच्छे से इसको कलर भी आ गया है ये देखिए। अभी अपनी पकौड़ी तैयार हो गई है आलू की इसको हम निकाल देंगे ये देखिए बहुत ही बढ़िया देखिए आवाज से पता चल रहा है कितना खस्ता हो गई है कुरखुरी तौर खस्ता इसको भी हम निकाल देंगे अभी हम गैस बंद कर देंगे पत्ता गोभी के पकौड़े के लिए सारण तैयार करेंगे तो अभी हम इसमें पत्ता गोभी डाल देंगे इसमें हम हल्दी डालेंगे थोड़ी सी डालेंगे भिजवाइन तो डाल देंगे इसमें पाव चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे पाव चम्मच काली मिर्च पाउडर डालेंगे पाव चम्मच अब जो हमने मिर्ची का मसाला तैयार किया था वो इसमें डाल देंगे अभी डेढ़ चम्मच मैंने इसमें डाला है अभी इसमें हम बेसन डालेंगे चार चम्मच मैंने इसमें बेसन डालेंगे और इसमें अभी हम आम डालेंगे तीन चम्मच और इसमें अभी हम सा डाल देंगे और साथ में इसमें अभी हम नमक डाल देंगे के अनुसार मिला लेंगे इसमें भी हम पहले पानी नहीं डालेंगे लगेगा तो पानी डालेंगे नहीं तो नहीं डालेंगे अभी हम पानी डालेंगे इसमें देखिए अभी ये पकौड़ी का साधन अपना तैयार हो गया अभी अभी हम पकौड़ी तलिया इसके अभी हम पकौड़ी तलेंगे तेल तो पहले से गरम था जो हमने पहले पकौड़े तले थे चेक करेंगे डाल के थोड़ा सा तेल गरम हो गया है अभी हम अपनी पकौड़ी तैयार करेंगे यानी इसमें तलेंगे को तो भी हम पलटा देंगे अभी ये तरकर तैयार हो ये देखिए ये देखिए अभी इसको हम निकाल देंगे ये देखिए ये देखिए हमारी पत्ता गोभी की भी पकौड़िया तल कर तैयार हो गई है अभी हम प्लेट में सर्व करेंगे या आप, आपके घर में कोई बर्थडे पार्टी हो या कौन सी पार्टी हो तो इसे झटपट बनाकर आप खिला सकते हो सभी को कुछ आपको चटपटा खाना होगा तो आप ऐसे बनाकर झटपट खा सकते हो यानी झटपट ऐसे बनाकर आप खा सकते हो ये देखिए इसको हम केचप के साथ सर्व करेंगे और थोड़ा सा प्याज रखेंगे एक हरी मिर्च रख देंगे ये देखिए अपनी गोभी की पत्ता गोभी की पकौड़ी तैयार हो गई है अभी हम आलू की पकौड़ी सर्व करेंगे इसको अलग रख देंगे थोड़ा सा ये देखिए आलू की पकौड़ी दो तरीके से हम पकौड़िया तैयार किए हैं बहुत ही झटपट तैयार होने वाली और खाने में बहुत टेस्ट लगती है चाय के साथ नाश्ते के साथ ये देखिए। बहुत ही बढ़िया लगती है और खाने में तो बहुत ही बढ़िया टेस्ट लगती है ये देखिए। अभी हम एक तोड़ कर देखेंगे ये देखिए अंदर से और इसको भी देखिए ये देखे। मेरी ये दोनों तरीके की रेसिपी अच्छी लगी तो जरूर ट्राई कीजिए और कमेंट करके जरूर बताइए और वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिए और मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए धन्यवाद